सब्सक्राइब कीजिए मेरे गुल किचन चैनल को, साथ दिए गए बेल बटन को क्लिक कीजिए वीडियो देखने के लिए सबसे पहले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम अपने किचन में बनाने जा रहे हैं बहुत ही मज़ेदार चना चिकन यखनी पुलाव, जो कि हम बनाएंगे चनों के साथ और चिकन के साथ और बाकी मसालों के साथ। यखनी के साथ हमने ये चिकन को पहले बना लिया है। हमने तकरीबन 3 पाव चिकन लिया है। इसमें 4 कप पानी डाल के हमने इसको थोड़ा सा 5-8 मिनट हमने इसको पकाया है। ज़्यादा नहीं पकाना कि बोटियाँ ज़्यादा गली होनी चाहिए। इसमें एक दरमियानी छोटी प्याज और 1 टेबल स्पून गरम मसाला, साबुत गरम मसाला भर के डालना है। उसमें बड़ी इलायची, लौंग, काली मिर्चें, सारी चीज़ें जो शामिल होती हैं वो इसमें ऐड करनी है। और कुटी हुई अदरक लहसुन का हमने 1 टेबल स्पून इसमें ऐड किया है और नमक हमने 2 टीस्पून ऐड करके इसकी यखनी बना ली है चिकन के साथ। प्याज हमने लेनी है 2 दरमियानी, इसको काट लेना है बारीक। गरम मसाला में हमने लेना है तेज़पात, बादियानी फूल और ये 1 टेबल स्पून गरम मसाला हमने इसमें ऐड करने के लिए लेना है भर के, जो चीज़ें इसमें शामिल होती हैं दालचीनी, लौंग, इलायची, ज़ीरा, काली मिर्च। टमाटर हमने लेने 2, इनको भी चॉप कर लेना है। अदरक लहसुन भी हमने कुटी हुई लेनी है, पिसी हुई नहीं लेनी। और हरी मिर्चें भी हमने कुटी हुई लेनी है 1 टेबल स्पून। अदरक लहसुन भी हमने 1 टेबल स्पून लेना है। चने हमने लेने हैं 200 ग्राम, जो बॉयल कर लिए हैं। चलिए अब मैं आपको बताती हूँ कि हमने किस तरह से ये तैयार करना है। चावल हमने भिगो दिए हैं। चावल हमने लिए हैं 1 kg। अच्छा, ये 1 कप ऑयल मैंने डाल दिया पहले से देगची के अंदर। ये अच्छा सा गर्म हो गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम इसमें ये प्याज ऐड करेंगे। प्याज को हमने अच्छा सा लाइट गोल्डन करना है। बहुत ज़्यादा हमने प्याज का डार्क कलर नहीं देना। अच्छा देखिए, ये प्याज का कलर कितना प्यारा हो गया है। हमने ऐसे ही कलर रखना है, हमने इसको ज़्यादा डार्क ब्राउन नहीं करना। अब हम इसमें ये गरम मसाला ऐड करेंगे। थोड़ा सा इसके साथ फ्राई करेंगे। अब हमने ये अदरक लहसुन कुटी हुई जो है वो भी ऐड कर देनी है। इसमें तकरीबन 1 टेबल स्पून मैंने यखनी में ऐड की है। ये हो गया। अब हमने क्या करना है कि चिकन जो है वो हमने इसमें ऐड करना है, ताकि थोड़ा सा ये प्याज के साथ जो है वो बिस्मिल्लाह फ्राई हो जाए। अच्छा, चिकन देखिए हमारा बहुत अच्छा सा ये फ्राई हो गया गरम मसाले और प्याज के साथ। अब हमने ये इसमें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम चने भी ऐड कर देने। इसको भी अच्छी तरह से हमने पहले फ्राई करना है 2-3 मिनट। चनों को भी, अच्छा चनों को भी हमने चिकन के साथ मसालों के साथ अच्छी तरह फ्राई कर लिया है। अब हमने क्या करना है, इसमें ये टमाटर ऐड करने और साथ ही हमने ये हरी मिर्ची ऐड करनी है। हमने इसमें लाल मिर्ची बिल्कुल ऐड नहीं करनी, बस हम इसमें ये हरी मिर्च का फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है पुलाव में। आप कूट कर हरी मिर्च ऐड, साबुत का इतना ज़्यादा जायका नहीं आता, लेकिन अगर कुटी हुई हरी मिर्च जो है वो हम पुलाव में ऐड करें तो बहुत अच्छा टेस्ट बनता है। थोड़ी देर हम इसको भूनने देंगे। अच्छा, ये देखिए हमने बहुत अच्छा सा ये भून लिया है चना चिकन को। बहुत अच्छी खुशबू आई है। अब हमने इसमें ये यखनी ऐड करनी है। ये मैं इसमें 4 कप यखनी ऐड करूँगी, फिर मैं देखूँगी अगर इसमें मुझे कम लगेगी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम तो फिर मैं इसमें और ऐड कर दूँगी 2 और ये 3 और ये 4। बस थोड़ी देर हम इसको पकाएंगे बस। अच्छा, ये देखिए इसमें उबाल आना शुरू हो गया यखनी में, बहुत अच्छा सा बॉयल हो रहा है ये। अब हमने इसमें
अच्छा, ये मैं बताना भूल गई थी, ये जायफल जावित्री पिसी हुई हमने इसमें 1 टीस्पून ऐड करनी है। ये इसकी फ्लेवर बहुत अच्छा होता है। और अभी हमने 2 टीस्पून जो है वो यखनी में ऐड किया था। 2 टीस्पून नमक जो है हम और ऐड कर रहे हैं, और अगर हमें ज़रूरत पड़ी हम चखेंगे बीच में तो फिर हम और ऐड करेंगे, अदरवाइज़ इतना ही काफ़ी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं इसमें ये चावल ऐड कर रही हूँ। यखनी में जब उबाल आना है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, तो तब आपने चावल ऐड कर दें। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं। अगर आपको लगे कि ऑयल कम है तो ऑयल आप थोड़ा सा और ऐड कर सकते हैं। अच्छा, मैं जो सॉरी, थोड़ी सी यखनी बची थी, मैं ये भी ऐड कर रही हूँ इसमें। और अब हमने इसको इतनी देर पकाना है कि ये चावल जो है बिल्कुल, यखनी जो है वो बिल्कुल खुश्क हो जाए, और फिर हम इसको दम लगाएंगे। नमक ये है कि मैंने जो ये 1 टीस्पून ऐड किया था बस वही है, दोबारा जो ऐड किया है नमक बिल्कुल ठीक है। अब इसको हम ढकना ढक के थोड़ी देर तेज़ आग पर पकने देंगे, फिर हम इसको देखेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखिए जी, हमारा चिकन चना पुलाव, यखनी पुलाव जो है वो बहुत अच्छा सा बन गया है। ये देखिए बिल्कुल चावल जो है अलग-अलग है, और चिकन भी बिल्कुल साबित है, टूटा वूटा नहीं है। और इस तरीके से हमने बनाया है, बड़ा मज़े का। अब हम इसको डिश आउट करते हैं। ये देखिए हमने डिश आउट कर दिया है। और अब आप लोग ये ज़रूर बनाइएगा, मुहर्रम स्पेशल के लिए भी ये मैंने इसीलिए ऐसा बनाया है कि चनों के साथ तो हम बनाते हैं, साथ में चिकन और यखनी के साथ आप बनाएं तो बहुत मज़े का बनेगा, और इंशाल्लाह सबको पसंद आएगा। नज़र न्याज के लिए वैसे भी अच्छी चीज़ ही बननी चाहिए। और आप लोग ज़रूर ये रेसिपी ट्राई करें, इसको फॉलो करें। इस रेसिपी से बनाएंगे तो इंशाल्लाह ज़रूर सब लोग पसंद करेंगे, और फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। सब अपनों के साथ ये रेसिपी ज़रूर शेयर करें, और लाइक का बटन दबाना नहीं भूला कीजिए, और सब्सक्राइब करें जल्दी से मेरे चैनल को। इंशाल्लाह नई रेसिपी के साथ फिर मिलूँगी। अल्लाह हाफ़िज़।